नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मुबारक अंसारी है और आज हम ऐसे प्रोडक्ट की बात करेंगे जो हमारे हेल्थ के लिए बेहद ज़रूरी है। ये है पंच तुलसी अर्क। ये वेस्टीज का प्रोडक्ट है और ये बहुत ही गुणकारी प्रोडक्ट है। इस प्रोडक्ट को कैसे यूज़ करना है पहले मैं वो बताता हूँ आपको। देखिए, आपको एक गिलास पानी लेना है, राइट, और एक गिलास पानी में आप सुसुम गर्म पानी कर लीजिए, हल्का गर्म लुकवार्म वाटर। एक गिलास पानी डाल दीजिए इसमें और इसके प्रोडक्ट को खोलना है और मात्र 2 बूंद डालिए इसमें। ये देखिए कैसे तैयार हो जाता है, पूरा पानी तैयार हो जाता है और इससे आप पी जाइए। और ये आपका पंच तुलसी इतना गुणकारी है कि इसको क्या करना है, जब भी कभी सर्दी हो, एलर्जी हो, हल्का सा फीवरिश टाइप का लगे तो इस पंच तुलसी को ले लेना है। और ये पंच तुलसी आपके गले के खसखसाहट को ख़त्म करेगा और एक तरह से ये ना इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, गैस की समस्या को समाप्त करता है, साथ ही हमारे शरीर से टॉक्सिन को भी निकालता है। तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगा कि पैरासीटामोल खाने के बजाय, सर्दी की टैबलेट खाने के बजाय लुक वार्म वाटर कीजिए, हल्का सुसुम गर्म पानी में केवल 2 बूंद डालिए और आपका ये जो तैयार हो गया, ये आपके सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। इसके बाद इसे पी जाइए। इसे कभी भी पी सकते हैं आप, सुबह पी सकते हैं, शाम पी सकते हैं, दोपहर पी सकते हैं। इसको आप गरम गरम चाय में भी 2 बूंद डाल के भी पी सकते हैं। तो इतना अच्छा है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड ये से ज़रूर लीजिए, ये आपको इस चीज़ में मिल जाएगा। थैंक यू।